नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल भारती में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो से मैं आपको बताने वाला हूं, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अभी आरआरबी का जो है नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जहां पर एनटीपीसी में लगभग जो है 1,30,000 के आसपास की वैकेंसी निकाली जा रही है। और आप लोगों को इसके बारे में बहुत समय पहले इसकी जानकारी मिल चुकी होगी, क्योंकि इस तरह से बहुत सारे नोटिफिकेशन की जानकारी दिए जा रहे थे। तो फाइनली यहाँ पर जो है कब से आपको जो है आरआरबी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। इसका मतलब ये है कि एनटीपीसी के लिए आप कब से जो है अप्लाई करेंगे, इसी के बारे में हम आपको इस वीडियोस में बताएंगे। उससे पहले मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पर जो है आरआरबी की जो वैकेंसी निकाली जा रही है, लगभग जो 1,30,000 की वैकेंसी होगी, जहाँ पर बहुत सारे पोस्ट के बारे में यहाँ पर बताए जाएंगे। तो मैं आपको इस वीडियोस में पूरी चीज़ें जो है कवर करने की कोशिश करूँगा, और आप जो है इस वीडियोस को पूरा देखिएगा, जिसमें आपको जितने भी सारे आपके डाउट्स है वो टोटल क्लियर हो जाएंगे, जिसमें आपको पता चल सकेगा कि आरआरबी की तरफ से, यानी कि रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड की तरफ से जो वैकेंसी निकाली जाएगी, इसमें कौन कौन से पोस्ट हैं और किस तरह से आप जो है इसे अप्लाई करेंगे। तो चलिए इसके बारे में थोड़ी डिटेल्स में आपसे बात कर लेते हैं यहाँ पर। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर आरआरबी रिक्वायरमेंट के लिए यहाँ पर 1,30,000 की यहाँ पर जो है वैकेंसी निकाली जा रही है, जो कि एनटीपीसी की तरफ से है, जहाँ पर आपको टेक्निकल और नॉन टेक्निकल सभी लोगों के लिए यहाँ पर इंप्लीमेंट हो जाएगा। जैसे कि अगर नेम ऑफ द पोस्ट की बात करें तो इसके बारे में तो आप लोगों को पता चल ही गया कि आरआरबी एनटीपीसी की तरफ से यहाँ पर जो है वैकेंसी वगैरह निकाली जाएगी, जहाँ पर बहुत सारे पोस्ट होंगे, जैसे कि मेडिकल हो या फिर नॉन मेडिकल हो। और यहाँ पर पोस्ट डेट की अगर बात करें तो 19 तारीख को जो है इसे पोस्टेड किया गया है, जो कि अगर टोटल नंबर ऑफ द वैकेंसीज की बात करें तो मैंने आपको बताया 1,30,000 के आसपास की यहाँ पर वैकेंसीज बताई जा रही है। तो अगर आप जो है इसे अप्लाई करना चाहते हैं तो आप जो है अप्लाई तो कर सकते हैं, लेकिन अभी जो है आप इसे अप्लाई नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसके जो है अप्लाई ऑनलाइन का जो डेट है वो लगभग 28 तारीख से जो है इसे लॉन्च किया जाएगा। तो मैं आपको बता देता हूँ कि इस तरह से जो है क्या करना है यहाँ पर। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि अगर आप इसे अप्लाई करना चाहते हैं तो सारी नोटिफिकेशन को अच्छे से पढ़ लीजिएगा, जो कि आपको जो है भारतीय पीपल का ऑफिशियल वेबसाइट में मिल जाएगा। तो अगर आप 27 या 28 तारीख को वहाँ पर जो है विजिट करते हैं तो आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिल पाएगी और आप जो है वहाँ पर डायरेक्ट अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पर देखिए कि कौन कौन सी यहाँ पर जो है नोटिफिकेशन जारी किया गया है। जैसे कि यहाँ पर रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड की अगर बात करें तो वेरियस पोस्ट यहाँ पर बताए जा रहे हैं 2019 के तौर पर। और यहाँ पर जो है सभी लोगों के लिए, अगर जर्नल या फिर ओबीसी की अगर बात करें तो 500 रुपये यहाँ पर देने होंगे उनके लिए, जो कि एग्जामिनेशन फीस होंगे। और जैसे कि अगर SC ST की बात करें या फिर हैंडीकैप लोगों की बात करें, एक्स सर्विसमैन की बात करें, वोमेंस है, तो उनके लिए जो है यहाँ पर 250 रुपये बताए जा रहे हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि ओबीसी के लिए भी जो है उन लोगों को जो है रिजर्वेशन मिलेगी। जैसे कि ईबीसी की बात करें तो उनको कुछ जो है फीस में, एग्जामिनेशन फीस में जो है छूट दी जाएगी। तो ईबीसी लोगों के लिए जो 250 रुपये लगेंगे। तो ये स्टेट वाइज जो है ये आपको डिपेंड करता है कि आप किस स्टेट से बिलोंग करते हैं, क्योंकि ये जो है ऑल ओवर इंडिया में यहाँ पर निकाला गया है। अब चलिए इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि आप जो है इसे अप्लाई ऑनलाइन अगर करेंगे तो एनटीपीसी में देखिए 28 तारीख को आप देख सकते हैं कि 28 फरवरी से जो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है अप्लाई ऑनलाइन जो पैरामेडिकल स्टाफ की अगर यहाँ पर हम बात करें तो यहाँ पर 4 मार्च तक बताए जा रहे हैं, जिसमें से और भी बहुत सारे पोस्ट हैं जो कि अलग अलग यहाँ पर डेट्स वगैरह यहाँ पर आपको दिखाए जाएंगे। सभी लोगों के लिए अलग अलग डिपार्टमेंट के तौर पर यहाँ पर लास्ट डेट बताए जाएंगे। तो आप जो है चेकआउट कर सकते हैं, आपको जो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 8 मार्च को लगभग यहाँ पर बताया जा रहा है। और लास्ट अगर ऑनलाइन अप्लाई की बात करें तो यहाँ पर मैंने आपको बताया कि बहुत सारे यहाँ पर पोस्ट अवेलेबल होंगे। तो कोई ऐसे पोस्ट हैं जो कि 12 तारीख से यहाँ पर स्टार्ट किए जाएंगे, जैसे कि यहाँ पर स्टार्टिंग डेट बताई जा रही है, जो कि लेवल 1 पोस्ट के लिए बताई जा रही है। तो आप जो है 28 तारीख के बाद चेक कीजिएगा, तो आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिल पाएगी। और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया हुआ है तो आपको जो इसके बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी। बस आप जो है बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लें, क्योंकि इस तरह से कभी भी वैकेंसी वगैरह निकलती है तो उसकी जानकारी आपको मिल जाए। अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर जो वैकेंसी डिटेल्स है, जैसे कि पोस्ट नेम की अगर बात कर लेते हैं यहाँ पर, तो कौन कौन से यहाँ पर पोस्ट बताए जा रहे हैं। जैसे कि नॉन टेक्निकल अगर बात करें तो नॉन टेक्निकल लोगों के लिए जो है 30,000 की यहाँ पर पोस्ट बताई जा रही है। तो इसमें कौन कौन से हैं तो देख लीजिए यहाँ पर। तो जूनियर क्लर्क के तौर पर है, अकाउंटेंट क्लर्क के तौर पर है, ट्रेंस क्लर्क है, फिर से ट्रैफिक असिस्टेंट्स हैं, गुड गार्ड्स हैं, सीनियर कमर्शियल और टिकट क्लर्क हैं, जो टिकट कलेक्टर होते हैं उनके लिए यहाँ पर भी जो है वैकेंसी बताई जा रही है, जो कि नॉन टेक्निकल के तौर पर होती है। सीनियर क्लर्क के तौर पर है, जूनियर अकाउंटेंट्स असिस्टेंट्स के तौर पर है, फिर से कमर्शियल अप्रेंटिस है, उसके लिए यहाँ पर बताया जा रहा है, फिर से स्टेशन मास्टर भी है। तो सारी चीज़ें जो है इंक्लूडेड यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पर जो है पैरामेडिकल स्टाफ की अगर बात कर लेते हैं तो उनके लिए भी जो है स्टाफ नर्स के बारे में बताया हुआ है, हेल्थ जो डिपार्टमेंट है उनके तौर पर बताया जा रहा है, ECG टेक्नीशियन के बारे में बताया जा रहा है, लैब असिस्टेंट्स है उनके लिए बताया जा रहा है। तो यहाँ पर मेडिकल डिपार्टमेंट के लिए भी जो है बहुत सारे पोस्ट यहाँ पर जो है वेरियस देखने को आपको मिलेंगे। अगर मान लेते हैं अगर आप टेक्निकल में जैसे कि स्टेनोग्राफर की बात करें तो बहुत सारे लोगों को जो है स्टेनोग्राफर को लेकर टेंशन होती है। तो स्टेनोग्राफर एक कोर्स होता है जिसके बारे में आप लोगों को पता होगा। तो स्टेनोग्राफर में एक लैंग्वेज होता है जो कि टाइपिंग के तौर पर होता है, हिंदी और इंग्लिश वगैरह उनकी कुछ अलग लैंग्वेज होती है जो कि शॉर्ट हैंडेड होती है। तो आप जो है इसे चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर चीफ लॉ असिस्टेंट्स के बारे में बताया गया है, जूनियर जो है ट्रांसलेटर की बात करें तो उनकी पोस्ट यहाँ पर बताई गई है।
और यहाँ पर 1 लाख जो पोस्ट बताया जा रहा है, जिसमें से बहुत सारे यहाँ पर आपको हेल्पर के तौर पर हो, जिसमें आपको टेक्निकल और नॉन टेक्निकल हो दोनों यहाँ पर आ जाते हैं। जैसे कि असिस्टेंस पॉइंटमैन की अगर बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको जो है इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल और इंजीनियरिंग हो तो वो सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। जैसे कि ITI जो किए हुए हैं या फिर जो पॉलिटेक्निक किए हुए हैं, तो यहाँ पर अगर कुल मिलाकर देखा जाए तो बहुत सारे पोस्ट है। और इसे किस तरह से अप्लाई करना है तो इसलिए मैंने आपको बता दिया कि आप जो है इसे 28 तारीख के बाद से जो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि 28 तारीख से, यानी 28 फरवरी के 10 बजे से आप इसे स्टार्ट कर सकते हैं। नोटिफिकेशन के बारे में अगर आप पूरी अच्छे तरीके से पढ़ना चाहते हैं तो आप जो है इसे क्लिक करके नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट में जाना चाहें तो वहाँ भी आप जा सकते हैं। तो यहाँ पर जो है मैंने आपको बता दिया कि अगर आप जो है जो RRB की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया है वो यही नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जो कि आप लोग शायद इसके बारे में सुने होंगे कि रेलवे की तरफ से बहुत सारी जो है लगभग लाखों जो है पोस्ट निकाले जाएंगे। तो यही वो पोस्ट है जिसके बारे में हमने आपको इस वीडियोस में बता दिया है। तो अगर आप जो इसे अप्लाई करना चाहते हैं तो इस चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि कभी भी इसका नोटिफिकेशन जारी की जाती है तो उसकी जानकारी आप लोगों को सबसे पहले मोबाइल में मिल जाएगा। उसके लिए बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले। तो दोस्तों ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन थी आप लोगों के लिए, जो कि RRB की तरफ से यहाँ पर NTPC की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो अगर आप जो है अप्लाई करना चाहते हैं तो आप जो डिस्क्रिप्शन में उसको चेकआउट कर ले, वहाँ पर इसके बारे में पूरी डिटेल्स में आपको जानकारी मिल पाएगी। और आप जो है बहुत सारे वहाँ पर लिंक अवेलेबल मिल जाएंगे, चाहे वो प्राइवेट जॉब हो गवर्नमेंट जॉब हो। तो आप जो है जरूर एक बार चेकआउट कर लें। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें अपने दोस्तों में, जिससे बाकी लोगों को इसके बारे में पता चल सके और वो भी जो है इसे अप्लाई कर सके, क्योंकि यहाँ पर NTPC के तौर पर बहुत सारे वैकेंसी निकाली गई है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, हम फिर मिलेंगे नए वीडियो में किसी नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद एंड टेक केयर।